दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए दवा लेके आया हूँ फेंसिडिल DX सिरप। ये खांसी के लिए है। एवार्ड कंपनी का है। अगर आप लोग हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोग को नए से नए वीडियो, अच्छे से अच्छे वीडियो मिल सके। इसकी जो MRP 57 रुपये है। डेट का ज़रूर ध्यान देना है मेडिकल पे। और इसका वर्क बहुत अच्छा है, सूखी खांसी के लिए है। एवार्ड कंपनी का है, भी अच्छी दवा है। इसको आप दिन में 3 बार यूज करें। कितनी पुरानी खांसी है, आप इसे 3 बार यूज करें। 1 से 2 सीसी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। इसको जो है, इसका फार्मूला डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड कोफीमेन मिलेट कफ सिरप। इसको आप जो है दिन में 3 बार यूज करें। बच्चों के लिए 4 ml 5 ml, जैसा बच्चे का वेट रहे। और बड़े आदमी के लिए 10 ml 8 ml, जैसा उनका वेट रहे। दिन में 3 बार यूज कर सकते हैं आप इसको। इसके साथ ज़्यादा खांसी आ रही तो गर्म पानी, नाक पानी भी यूज कर सकते हैं। इसको दिन में 3 बार यूज करें। बहुत अच्छा वर्क है इसका, आप इसे यूज करें, काफ़ी ज़्यादा रिलीफ होगा। दवा पीते समय दवा एक बार हिला लें। छोटे बच्चे को 4 ml 5 ml, जैसा बच्चा वेट रहे उस हिसाब से दवा दे सकते हैं इसको आप। बड़े आदमी को 3 टाइम। इसमें खांसी, जुखाम, कफ, हल्का कफ के लिए है। इसी के साथ अपनी बारी में समाप्त करता हूँ। दूसरी वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में संपर्क कर सकते हैं आप। नहीं तो नज़दीकी डॉक्टर से सलाह परामर्श ले सकते हैं। इसी के साथ अपनी बारी समाप्त करता हूँ।